बच्चों, स्कूल में मास्क मैन घुस आया है और उसका टारगेट एक अकेला बच्चा है। जो भी स्कूल में अकेला घूमता है वो उसे बहुत मारता है। हाँ? तो जाके पुलिस वाले को कंप्लेंट देना। बेंचटॉक छोटे बच्चे बोल बोल के बड़ों को धमका रहा है। मास्क मैन ने सर को भी तो नहीं। चलो देखते हैं। बचाओ, इधर से आवाज आ रही है। सर की आवाज तो यहीं से आई थी। हाँ, आवाज तो यहीं से आ रही थी। सर, ये सब तो यहाँ है। वो तो मास्क मैन है। हाँ। इनका कुछ समझ में नहीं आता, ये लोग ऐसी हरकतें क्यों करते हैं जो गाली खाने लायक होती है, और ये मार्क्स मान बोल बोल के सस्ता नशा करते हैं। अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके